जी अस्सलाम वालेकुम गाइस, टू वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो मैं तो अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन यार एक थोड़ी परेशानी भी हो रही है कि हमारे पिजन्स 5 चले गए और उनकी जगह हमारे पास न्यू बर्ड्स आए हैं, ऑस्ट्रेलियन पैरट्स। ये हमारा पहले वाला और ये हमारे 2 न्यू लिए हैं हम। मैंने कहा फिर अगर हमने पिजन्स को देना है गिफ्ट में तो फिर हमने कोई ना और पैट्स ले आते हैं। तो इसके लिए मैंने कहा है मैं अब छत पे आई हूँ। देखें अभी हमारे पास सिर्फ एक रैबिट, एक हमारा वो वाला चिक और एक हमारी डव, एक हमारा ये वाला पिजन हंटिंग और 2 हमारे वो भी मैंने बटेरे जिसके अंदर मैंने छोड़े हैं। बिल्कुल हमारी छत पर आराम हो गई है। अब थोड़ी छत हमारी हैरान होती जा रही है। इसके लिए जल्द ही 2 से 3 दिन के अंदर ही हमारी छत थोड़ी क्या कहते हैं भरने वाली है। देखना आपको बस जल्दी आ रहे हैं। आज मेरे माशाल्लाह से अब मेरे चिक्स भी निकले हैं 2 और हमने मैं आपको बताया था मेरा फ्रेंड है उसकी मुर्गी के नीचे वो जल्दी ना कल तो है ना बस ईद परसों ईद है तो ईद वाले दिन में इंशाल्लाह अगर मुझे टाइम मिला तो मैं व्लॉग बना दूँगा। और कल चांद रहता है तो ऐसा बहुत मज़ा आएगा। और हमारी कुर्बानी के जानवर में खड़े हुए हैं लेकिन वो इधर नहीं है, वो एक हमने डेरा टाइप उधर है उधर खड़वाए हुए हैं। इधर असल में थोड़ा इशू होता है कि इधर ना सीजन से होता है ना घास वगैरह वो ख़त्म। इनकी किसी को भूख लगी है इसके लिए जाना टाइम हमारा बाजरा सारी की बुड़ी डाल देते हैं। लेकिन अब हमारी छत बिल्कुल थोड़े सारे पैरट्स में नीचे चले गए हैं। पैरट्स को इसके लिए नीचे क्योंकि वो ना ज़्यादा गर्मी नहीं बर्दाश्त कर सकते इसके लिए। गर्मी तो नहीं होती छाँव होती लेकिन नीचे ज़्यादा अच्छा हवा वगैरह चलती रहती है। और नीचे वो प्यारा पीरा को हमने कल करवाया था। अब हमारी चिकन्स है इसकी डाली इसके डाली पानी इन सब का मैंने अभी डाला। अभी मैं नीचे गया था एक हाथ में कैमरा है इसके लिए पैरट्स को मैंने डाला था अपने पैरट्स के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर बिल्कुल मैं गिरने लगा तो मैं कैमरे की तरफ ध्यान तो कर रहा हूँ। भाई साहब फुल मैंने इनके कौन सा है ना खूबसूरती की है। जिससे मैंने लिए वो तो कह रहा था ये काफ़ी ज़्यादा अंडे वगैरह में देते हैं हर ये तकरीबन कुछ अर्से के बाद अंडे वगैरह देते हैं। फिर देखेंगे देते हैं बहुत ज़्यादा हमने तंग नहीं कर रहे क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मेरे दोस्त कह रहे थे कि अगर हम लोग ना इनको ज़्यादा तंग करेंगे तो ये अंडे वगैरह जो है ना वो ज़्यादा अच्छे तरीके से मिलेंगे। इसके लिए मैं कहता हूँ ज़्यादा तंग नहीं करते मुझे। बहुत पैसे प्यारे लग रहे हैं। फिर देखें ना सारे पौधे हैं और इधर भी हमारे पास ये तो जंगली बर्ड्स है। अगले दिन वो हमारा छत पे मोमटी है ना इसके अंदर एक छोटा सा होता नहीं है ये
चिड़िया, उसका ना छोटा सा बच्चा था, जंगली जंग सी होती हैं चिड़िया। तो फिर मेरा एक बार दिल तो किया कि मैं इसको पकड़ूँ और फिर मैं आप लोगों को दिखा के फिर इसको वीडियो के अंदर ही आज़ाद कर दूँ, लेकिन नहीं, मैंने कहा खैर कि ना बेचारी को गर्मी लग जाएगी जिसकी वजह से ये मर नहीं सकती है, तो इसके लिए ना हाँप वो क्या, वो जैसे ही वो उड़ती रहती, वो डरती थी, फिर वो खुद ही, मैंने दरवाज़ा वगैरह उसको बस बड़े मुश्किल से बाहर निकाला, वो निकलती ही नहीं थी। बच्चा था, ज़्यादा बड़ी तो नहीं थी फीमेल। लेकिन कलर इनके काफ़ी ज़्यादा प्यारे हैं। एक है ये देखिए ना, पहले इसका जो सा मेल था ना, इस वाली इस बिल्कुल ऐसे ही सेम था, और एक हमारे पास ये भी थे जोड़ी, एक ये थी और एक ये। खैर अब जो होना हो गया। और हमारे पास बिल्कुल वाइट लव बर्ड्स में थे जो भी नहीं रहे। और हमारे पास उसका नाम क्या, ये होते थे डायमंड आदमी थी, वो हमारे पास 4 थी। तो फिर वो इधर ना हमारे नेबर आए, वो देखे, वो सामने देख रहे थे मुझे, देखे वो सामने वाले था नहीं आपको नहीं बोला। और एक मेरे दोस्त का चैनल है, उसका नाम क्या एमी लगनी, आप लोगों ने उधर जाके सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बार कहता रहता है मुझे अपने सब्सक्राइबर को कहो कि मुझे फॉलो करें। तो इसके लिए मैंने कहा मैं आप लोगों को बता दूँ, ये हमारे टार्जन भाई साहब, ये हमारे पास 3 से 4 सालों की खड़ी हुई है भाई साहब, बहुत बड़े वाली है। और मेरा टिकटॉक अकाउंट में है जिसका नाम है सोबान विराट 4, आप लोगों ने उसको मिला शेयर ज़रूर करना है। एक बार आपने हाथ धो ले तो ये देखें, भाई जब आपने फुल सिंबल कर लिया, ये देखें आप इधर कड़े रखने हैं उसके लिए। ये कपड़े धोने वाला वैसे फजूल थे इनका खुदा, एक तो हमारा छत पे और एक ये है, 2 हैं। छत पे तो ज़्यादा यूज़ नहीं होता, ये ज़्यादा यूज़ होता है जो हमारी काम वाली खाला है जो मौसी या आंटी को चलो, और ये वो वाले यूज़ करते हैं। देखें हमारे पिजन्स की निशानियाँ फुल हमारे वो से। बस आप बुक जाने तो चले गए, इंशाल्लाह हम अब और पेट्स मिलाएंगे मुख्तलिफ। जो जाना था वो चला गया, अब हम लोग और ले आएंगे। शेर शायरी के मैंने वैसे ही थोड़ी चॉकलेट होगी, चलो खैर। और मैंने ये इस पिजन्स को क्यों नहीं दिया, मैं आपको बताता हूँ। नंबर 1 कि ये जिनका पिजन था ये हैंडटेम था, और ये रेसर में है, मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा पिजन है, इसको मैंने दे रहा बहुत। चलो खैर वो न्यू आ जाएंगे। और दूसरे इसका ये है कि ये हाथ के ऊपर बैठते हैं। तीसरा कि क्योंकि उनसे हमारी लव है वो अकेली रह जाती है, जिसकी वजह से मैंने कहा कि 2 दोस्त हो गए हैं, क्योंकि दोनों मेल ही हैं। वो हमारी एक कबूतरी थी और 4 थी जो चले गए। चलो खैर याद नहीं ज़्यादा आ गया। इस घर के अंदर रहते थे पहले, उस घर के अंदर रहते थे, इस पिंजरे के ऊपर कभी रहते थे पास। आज मैंने उनको सुबह बाहर निकाला हुआ था थोड़ी देर के लिए, उसके बाद देख के आ गए थे। देखें ना धूप पड़ गया अभी तक ना, क्योंकि अभी तकरीबन होंगे 4:30 होंगे शाम के। उसके इंशाल्लाह जल्दी ही हमारे वाकई कि हमारे साथ चोरी होगी, हमारी बटेरा की जल्द कंप्लीट होगी है, और हमारे जो से हैं बगीच वो भी अब ज़्यादा हो गए हैं, 3 हो गए हैं। और अब हमारे पास चिक्स में हो गए हैं, मुर्गी तो नहीं है, तो उसकी मैंने उसको काफ़ी ज़्यादा उसकी डिमांड कर रहा था भाई, वो जिस मुर्गी ने निकाले हैं ना, मुझे दे दो, कितने की तुम दोगे, मैं उतने की खरीद लूँगा, लेकिन वो देता नहीं है, क्योंकि आगे मैंने उससे 2 मुर्गियाँ खरीदी थी जो मैंने आपको बताया कि वो उधर हैं दे रहे। इंशाल्लाह मेरा दिल है कि वो भी ले आऊँ, और वो ना या फिर अपने सेटअप पे रख लेंगे,
जब घर बनवा लेंगे छोटा सा उनका। और मेरा एक और थोड़ा मशवरा आप लोगों ने मुझे देना है कि ये जो से पिंजरे हमारे हैं ना, ये हम इधर थोड़ा छोटा सा ना सेटअप बना लेते हैं। ये जितना भी गंद वगैरह है ये सारा इधर नीचे जो सा है ना इसकी सफाई करवा लेते हैं। और ये जो सा पिंजरे हमारे जितने भी हैं, एक ये वाला है, बाकी जितना भी है सारा सेटअप अपना छोटा सा उधर बना लेते हैं, वो सही रहेगा। तो फिर देखते हैं क्या होता है। तो फिर देखते हैं। चलो जी बच्चों, लोग भी हमारे कब से बड़े थे बनाता हूँ। मेरे ब्लॉग्स यार काफ़ी ज़्यादा दिन के बाद आते हैं तो सॉरी। दरअसल में अब गर्मी वगैरह में होती है और पिछले दिनों हमारी एक पोती में हो गई थी जिधर आना जाना रात को माजर मैं आपसे कहता हूँ। तो जय करें हमारे साथ। तो इसी के साथ हम अपने व्लॉग को एंड करते हैं। तो हाफिज़, बाय, टाटा, सी यू।